हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। आज की इस वीडियो पर मैं बात करूंगा एलईडी टीवी पर आने वाले एक और फॉल्ट के बारे में, जो कि अक्सर देखने को मिलता है, चाहे टीवी किसी भी कंपनी का हो। दोस्तों, यह 40 इंच का PHX का एलईडी टीवी है। इस पर फॉल्ट क्या है, सबसे पहले मैं आपको फॉल्ट भी दिखा देता हूं। दोस्तों, मैंने इसे चालू कर दिया है। आप देख सकते हैं कि यहाँ रेड लाइट आ चुकी है। अब दोस्तों, मैं इसे स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ। दोस्तों, यह एंड्रॉयड टीवी है। आप देख सकते हैं मैंने इसे स्टैंड बाय से रिलीज कर दिया है। लेकिन दोस्तों, फॉल्ट यह है कि स्क्रीन पर, इसके डिस्प्ले पर कुछ भी नहीं आ रहा है। जो इसका डिस्प्ले है टोटल ब्लैंक है। लेकिन दोस्तों, इस पर साउंड आता है। इस पर फॉल्ट यही है कि साउंड आता है लेकिन डिस्प्ले पर कुछ भी नहीं आ रहा है। डिस्प्ले टोटल ब्लैंक रहता है। यह जो फॉल्ट है आपको अक्सर टीवी पर, मतलब कि इस एलईडी टीवी पर देखने को मिलेगा, चाहे वह किसी भी कंपनी का हो। यह जो फॉल्ट है सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। तो आज दोस्तों, मैं आपको इसी फॉल्ट के बारे में बताने वाला हूँ कि अगर आपको इस प्रकार का प्रॉब्लम देखने को मिलता है कि आवाज़ आ रहा है लेकिन पिक्चर बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, तो आप किस प्रकार से इस फॉल्ट को चेक करके सही करेंगे। तो हम दोस्तों सबसे पहले इस टीवी को ओपन कर लेते हैं। दोस्तों, मैंने इसका जो बैक कवर है ओपन कर दिया है। तो दोस्तों, यह इसका मदरबोर्ड है। अब आपको क्या करना है, अब दोस्तों यह जो फॉल्ट है, तो आपको अक्सर जो है इस टीवी के अंदर जो एलईडी बल्ब लगे होते हैं, मतलब कि बैकलाइट स्ट्रिप लगे होते हैं, वह दोस्तों सीरीज में होता है। अगर कोई भी एक स्ट्रिप या फिर कोई भी एक एलईडी ख़राब हो जाता है तो आपको ऐसा प्रॉब्लम देखने को मिलता है। और इस पर जो बैकलाइट स्ट्रिप लगा हुआ है, तो दोस्तों यह इसका कनेक्शन है। आपको इस प्रकार से यह जो वायर है निकाल लेना है। और अब दोस्तों आपको क्या करना है, आपको इस एलईडी टेस्टर से आपको दोस्तों इसे सप्लाई देना है, मतलब कि बैकलाइट को आपको सप्लाई देना है। आपको टीवी को चालू नहीं करना है। अब दोस्तों आपको इस टेस्टर की मदद से आपको इसका जो बैकलाइट है तो ऑन करके देखना है, मतलब कि चलाकर देखना है। इससे दोस्तों आपको कंफर्म हो जाएगा कि फॉल्ट बैकलाइट स्ट्रिप में है या फिर दोस्तों आपके किट में है। दोस्तों, आप देख सकते हैं मैंने इसे ऑन कर दिया है। अब इसके बाद हमें इस पर से दोस्तों सप्लाई देना है। तो यह जो इसका वाइट वाला वायर है, यह इसका नेगेटिव वाला वायर है। और यह दोस्तों इसका जो लाल वाला वायर है, यह इसका पॉजिटिव है। तो आपको इस प्रकार से टेस्टर से बैकलाइट स्ट्रिप को आपको सप्लाई देना है। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि इस पर कुछ भी फर्क नहीं पड़ रहा, मतलब कि हमारा जो बैकलाइट है अभी भी बंद है, ऑफ है। और यहाँ जो टेस्टर पर डिस्प्ले है वह भी दोस्तों कुछ भी हमारा अप डाउन नहीं कर रहा है। इसका मतलब कि जो हमारा खराबी है इस टीवी पर बैकलाइट स्ट्रिप का ही है। तो अब दोस्तों हम क्या करेंगे कि हमें कंफर्म हो चुका है कि हमारे टीवी पर जो फॉल्ट है तो इस किट से नहीं है, मतलब कि इसका जो बैकलाइट सेक्शन है इससे नहीं है। इसका जो फॉल्ट है तो इसके अंदर जो बैकलाइट स्ट्रिप लगा हुआ है, तो फॉल्ट वहाँ से है। तो दोस्तों अब हमें इसका जो पूरा डिस्प्ले है बाहर करना होगा बैकलाइट स्ट्रिप को चेक करने के लिए। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि इसका जो बैकलाइट स्ट्रिप है, तो इस 40 इंच के टीवी पर 3 स्ट्रिप लगे हुए हैं, जिस पर कि 7 एलईडी एक स्ट्रिप पर लगे हुए हैं। और यह दोस्तों इसका पेपर है। दोस्तों, यह जो पेपर है यह रिफ्लेक्टर पेपर है जो कि इस पर लगा होता है। और यह दोस्तों इसका पैनल है जो कि मैंने बाहर कर दिया है। अब दोस्तों मैं इस टेस्टर से इस स्ट्रिप को सिंगल सिंगल चेक करूँगा कि कौन सा स्ट्रिप खराब है।
अब दोस्तों आपको सबसे पहले इसका जो कनेक्शन है आपको अलग कर लेना है और इसके बाद आपको इस एलईडी टेस्टर से आपको दोस्तों सिंगल सिंगल स्ट्रिप को चेक करना है। तो इसका जो चेक करने का पॉइंट है तो दोस्तों यहाँ माइनस और प्लस बना हुआ है, तो हम दोस्तों यहाँ इसे लगाएंगे। दोस्तों यह हमारा जो एलईडी स्ट्रिप है यह सही है। इसके बाद दोस्तों हम इसे चेक कर लेते हैं, यह भी हमारा सही है। अब दोस्तों हम इसे चेक करेंगे। आप देख सकते हैं कि यह हमारा ग्लो नहीं कर रहा है, मतलब कि खराबी जो है इस स्ट्रिप में है। इसके 2 स्ट्रिप सही हैं और इसका दोस्तों 1 स्ट्रिप खराब है। अब दोस्तों हम क्या करेंगे कि इसका जो सिंगल सिंगल एलईडी है तो हम चेक करेंगे कि कौन सा खराब है। अगर दोस्तों आप चाहें तो इसे पूरा का पूरा नया स्ट्रिप ही लगा सकते हैं, जो कि ज़्यादा बेटर होगा। दोस्तों मैंने इसका जो ये एलईडी है तो सिंगल सिंगल दोस्तों मैंने चेक कर लिया है। इसका जो एलईडी है तो दोस्तों ये वाला एलईडी जो है ख़राब है और इसका जो एक एलईडी है वह 3 वोल्ट का है। तो अब दोस्तों मैं केवल इस स्ट्रिप का ये जो सिंगल एलईडी है जो कि ख़राब हो चुका है इसे चेंज करके और इसे दोस्तों पूरा फिट करके आपको टीवी को ऑन करके भी दिखाता हूँ। दोस्तों मैंने इसका जो बैकलाइट है जो एलईडी ख़राब था तो चेंज करने के बाद दोस्तों मैंने इसे दोबारा से पैक कर दिया है। अब मैं आपको इसे दोबारा से ऑन करके दिखाता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ रेड एलईडी जल चुकी है। अब दोस्तों मैं आपको इसे स्टैंड बाय से रीच करके दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं हमारा जो बैकलाइट है अब दोस्तों चालू हो चुका है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये जो टीवी है हमारा चालू हो चुका है। इसके पहले फॉल्ट ये था कि केवल आवाज़ आ रहा था, पिक्चर बिल्कुल भी नहीं आ रहा था, टोटल ब्लैंक था। इस प्रकार से दोस्तों आप स्टेप बाय स्टेप चेक करके बैकलाइट की समस्या को सही कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये छोटा जानकारी अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। नमस्कार।